इस इलाके की ना एक बड़ी हसीयत है कि हमारे घर के पास ही है, तो जगह जगह पे इस तरह उन्होंने फ्रेश स्ट्रॉबेरीज और प्रोड्यूस जो है वो स्पेनिश में भी लिखा हुआ है। और ये फिर इन्होंने वहाँ से स्पेशल फार्म जो पीछे लगा हुआ है, फार्म से जो है, ये फार्म है पूरा, यहाँ से वो लाते हैं और यहाँ पे एक दुकान बनाई होती है छोटी सी, उस दुकान में बेचते हैं। यहाँ पे इन्होंने सारा सिस्टम रखा था फ्रूट का, सब्जियों का, तो बेचते हैं।